नमस्कार दोस्तों, सर्दी के मौसम में सूखी खांसी से परेशान हैं। आज हम बेस्ट 5 सिरप के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट सिरप है कोरेक्स डीएक्स, जिसमें डेक्सोमेथोर्पिन, हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनामाइन, मिलेट कफ सिरप होता है। ड्राई कफ, कोल्ड, इसमें अल्कोहल फ्री, कोडिन फ्री, मतलब इसमें अल्कोहल का यूज नहीं हुआ है, कोडिन का यूज नहीं हुआ है। बेस्ट सिरप है। अगर इसकी एमआरपी की बात करेंगे 170 रुपये में आपको मिल जाएगा। सेकेंड सिरप है एस्कोरिल डी प्लस, ड्राई कफ के लिए यूज होता है, शुगर फ्री है, एक ग्लेन मार्क फार्मासिस्ट द्वारा बनाया जाता है, सेम कंपोजिशन है, ड्राई कफ के लिए 154 रुपये में आपको मिल जाएगा। थर्ड सिरप है एलेक्स सिरप, ग्लेन मार्क फार्मासिस्ट द्वारा बनाया जाता है, सेम कंपोजिशन है, 154 रुपये में आपको मिल जाएगा किसी भी मेडिकल शॉप पे। फोर्थ सिरप है बेनाडिल डीएक्स, ड्राई कफ के लिए यूज होता है, सेम कंपोजिशन है, इसका भी अगर इसकी एमआरपी की बात करेंगे 135 रुपये में आपको मिल जाएगा। फिफ्थ सिरप है रेस्कफ डीएक्स, जो कि सिप्ला फार्मासिस्ट द्वारा बनाया जाता है, सेम कंपोजिशन है, 141 रुपये में आप लोग को किसी भी मेडिकल शॉप पे मिल जाएगा। पांचों सिरप देख सकते हैं आप एक ही बार में। अगर हमारी वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।